ये स्विफ्ट डिज़ायर है, इसका EMI लाइट ऑन है। अब मैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ। इसका ये EMI लाइट ऑन है। इसको हम SDT लगा के चेक करेंगे इसका प्रॉब्लम क्या है। इसको मैं SDT लगा रहा हूँ। इसको हमने ओपन किया हुआ है। इसको आप सिलेक्ट करके DTC में क्लिक करेंगे। इसका कोड है P0036 HU2S हीटर कंट्रोल सर्किट ब्लैंक 1 और दूसरा भी वही है। दोनों करंट में हैं। ये जो सेंसर है इसका कपलर यहाँ पे निकाल के रखा हुआ है, इसीलिए वो लाइट ऑन है। इसको हम लगा के BTC क्लियर करेंगे। अब इसका हम DTC क्लियर करेंगे। यह अब आ गया है पेंडिंग में। यह अब क्लियर करने के बाद DTC चला गया है और हमारा मीटर में लाइट भी चला गया है। इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है।